नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल अपन रसोई में। दोस्तों, मौसम बदल रहा है, सर्दियां आने वाली हैं। ऐसे मौसम में अक्सर बच्चों की तबीयत खराब हो जाती है, बच्चों को सर्दी खांसी हो जाती है। तो आज हम आपके लिए लेकर के आए हैं एक स्पेशल रेसिपी। ये है बेसन हलवा। दोस्तों, हमारे घरों में ये बेसन हलवा हमारी दादी नानी बनाती थी और हम लोगों को इस मौसम में खिलाती थी। इस हलवे को खाने से बच्चों की इम्यूनिटी बढ़ती है और बच्चों को सर्दी खांसी नहीं होती है। और जिन बच्चों को सर्दी खांसी हो गई है उनको ये हलवा खिलाने से उनकी सर्दी खांसी दूर हो जाती है। ये बेसन हलवा हम गर्भवती महिलाओं को भी दे सकते हैं, उनके लिए भी ये बहुत अच्छा माना जाता है। इसकी तासीर गर्म होती है। दोस्तों, अगर आपको हमारी वीडियोस पसंद आती हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, हमारे वीडियोस को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें। आइए चलिए देखते हैं कैसे बनाएंगे बेसन हलवा। आइए एक बार मैं आपको इंग्रेडिएंट्स दिखा देता हूं। इसके लिए हमने लिया है 3 स्पून बेसन, 3 स्पून गुड़, 1 चुटकी इलायची और 1 चुटकी काली मिर्च। इन दोनों का हमने पेस्ट बना लिया है। इधर हमने 2 चुटकी हल्दी लिया है, 2 स्पून घी लिया है और 1.5 कप दूध लिया है। आइए चलिए अब चलते हैं हम अपने कढ़ाई की तरफ। दोस्तों, हमारी कढ़ाई गर्म हो चुकी है। अब हम इसके अंदर घी ले लेते हैं। हमारा घी गर्म हो चुका है। अब हम इसके अंदर अपना बेसन डाल देते हैं और इसको गोल्डन ब्राउन होने तक भूनते हैं। हम इसको चलाते रहेंगे और गोल्डन ब्राउन होने तक भूनेंगे। अब हमारा बेसन गोल्डन ब्राउन हो चुका है। अब हम इसके अंदर थोड़ा थोड़ा दूध डालेंगे और इसको चलाते रहेंगे। दोस्तों, सारा दूध हम एक साथ इसलिए नहीं डालेंगे क्योंकि सारा दूध एक साथ डालने पर हो सकता है बेसन के अंदर गांठ पड़ जाए। हम इसको धीरे धीरे चलाते रहेंगे और दूध इसके अंदर मिक्स करते रहेंगे। अब हम इसके अंदर गुड़ डाल देते हैं और गुड़ डाल करके भी हम इसको अच्छी तरह से चलाते रहेंगे जिससे हमारा गुड़ मेल्ट हो जाएगा। दोस्तों, याद रखिएगा, हमें बेसन को चलाते रहना है ताकि इसमें गांठें ना पड़ने पाए। अब हम इसके अंदर हल्दी डाल देते हैं और अपना काली मिर्च और इलायची डाल देते हैं और इसको हम अच्छी तरह से चलाते रहते हैं। आंच को थोड़ी कम कर देंगे और हम इसको चलाते रहेंगे। लीजिए दोस्तों, हमारा हलवा जो है वो बन करके अब तकरीबन तैयार है। अब हम गैस को बंद कर देते हैं और इसको थोड़ी देर ठंडा होने के लिए रख देते हैं। दोस्तों, हमारा बेसन का हलवा बन करके तैयार है। अब हम इसको सर्व करने के लिए निकाल लेते हैं। दोस्तों, अगर आपको हमारी वीडियोस पसंद आती हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, हमारे वीडियोस को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें।
अब हम इसके ऊपर थोड़ा सा गरी का बुरादा डाल देते हैं। ये बिल्कुल ही ऑप्शनल है, आप चाहें तो इसको डाल सकते हैं या इसको स्किप कर सकते हैं। लीजिए दोस्तों, हमारा बेसन का हलवा बनकर के तैयार है। तो इसको अपने घर पर बनाइए, बच्चों को खिलाइए, खुद भी खाइए, सर्दी को दूर भगाइए।